कर्नाटक में कुमारस्वामी का शपथ ग्रहण समारोह विपक्षी एकता के लिए ऐतिहासिक रहा। कई राज्यों में एक दूसरे को टक्कर देने वाली पार्टियों के बड़े नेता आज एक साथ मंच पर नजर आए। आज नेताओं के बीच ऐसी जुगलबंदी दिखी जिसने 2019 में महागठबंधन की ओर इशारा किया। अगर ऐसे ही विपक्ष एकजुट रहा तो आने वाले चुनाव में बीजेपी की राह कठिन होगी। हाथों में हाथ और विपक्ष का साथ, ये तस्वीरें बहुत कुछ कहती है। ये साथ बहुत कुछ बताता है। ये इशारा करता है महागठबंधन की ओर। ये इशारा करता है 2019 की रणनीति की ओर। कर्नाटक में कुमारस्वामी के शपथ ग्रहण समारोह में विपक्ष का जमावड़ा लगा। सोनिया गांधी, राहुल गांधी, मायावती, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी, तेजस्वी यादव, चंद्रबाबू नायडू, सीताराम येचुरी और शरद पवार, ये तमाम दिग्गज शपथ ग्रहण में हाथों में हाथ डाले नजर आए। तस्वीरों में सबसे खास बुआ भतीजे की गुफ्तगू थी, जो मायावती और अखिलेश आज तक एक मंच पर नहीं आए थे। वो आज न सिर्फ एक साथ आकर खड़े हुए, बल्कि 2019 में इतिहास बनाने की ओर इशारा भी किया। आज नेताओं के बीच मुलाकात में गर्मजोशी काफी कुछ बयां कर गई। मायावती का तकरीबन 1-2 मिनट तक सोनिया का हाथ थामे रखना, मायावती से ममता का गले मिलना, तेजस्वी यादव का सोनिया के पैर छूना, ये इशारा है 2019 की सियासी बिसात की ओर, जो ये सारे विपक्षी दल मिलकर मोदी सरकार के खिलाफ बिछाने वाले हैं। आज ये तस्वीरें बयां कर रही हैं कि 2019 में विपक्ष को साथ आना है और मोदी सरकार पर निशाना लगाना है। अगर ये कयास हकीकत में बदल गए तो 2019 में मोदी सरकार की राह मुश्किल होगी। डीबी लाइव की रिपोर्ट।